आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी छौंके वाला काढ़ा। के लिए हमने गुड़ लिया है जो वज़न में 50 ग्राम है। 2 बड़ा चम्मच घी लिए हैं। 8 से 10 लौंग लिए हैं। 20 से 25 ब्लैक पेपर लिए हैं। 2 टुकड़ा दालचीनी लिए हैं। कद्दूकस किया हुआ अदरक लिए हैं। 2 इलायची लिए हैं और 1 बड़ा गिलास पानी। चलिए शुरू करते हैं छौंके वाला काढ़ा बना। गैस ऑन कर दिया है। अब इसमें डालेंगे हम घी। घी गर्म हो जाएगा, उसके बाद आगे का सामान। घी गर्म हो चुकी है। अब मैं डालूंगी अदरक। दालचीनी, इलायची, ब्लैक पेपर और लौंग। इसको हम भून लेते हैं। उसके बाद हम डालेंगे इसमें पानी। आप देख सकते हैं ये भुन गया है। इसको पूरा नहीं भुनना है, आधा भुनना है। उसके बाद इसमें हम पानी डालेंगे। अब इसमें हल्का सा उबाल आने देंगे। आप देख सकते हैं पानी में उबाल आ चुका है। अब हम इसमें डालेंगे गुड़ और इसको 5 से 6 मिनट तक उबालेंगे। देख सकते हैं कढ़ा तैयार हो चुका है, अच्छा से उबाल भी आ गया है। अब इसको हम निकालेंगे। ये हमारा छौंके वाला काढ़ा बन के तैयार हो चुका है। आप इसे सर्दी, जुकाम, खांसी में ले सकते हैं। बहुत फ़ायदेमंद है। आप इसे एक बार ट्रायल करके देखिए। स्वाद में भी बहुत अच्छा लगेगा और फ़ायदे भी बहुत करेगा।